बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, हाउ आर यू दोस्तों? करने वाले तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। पहले की तरह दोस्तों आज फिर मैं आपके एक बहुत यहाँ वीडियो लेके हाजिर हुआ हूँ। तो दोस्तों आज जो है वो हम एक बहुत ही अहम वीडियो के ऊपर बात करने जा रहे हैं। दोस्तों आज हम बात करेंगे व्हाट इज़ चकोर। चकोर क्या है, चकोर परिंदे के बारे में हम बात करेंगे आज। तो इसका टॉपिक बहुत ही अहम है। तो दोस्तों अपने टॉपिक की तरफ चलने से पहले तमाम नए वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ घंटी के बटन को प्रेस कर दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बारे मिलता रहे। और तमाम दोस्तों से गुजारिश करूँगा कि वीडियो को देखें, लाइक और कमेंट से ज़रूर किया करें और वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक लाजमी देखा करें। तो चलिए दोस्तों हम टॉपिक की तरफ चलते हैं। व्हाट इज़ चकोर। चकोर इज़ द नेशनल बर्ड ऑफ पाकिस्तान। चकोर जो है ये कौमी परिंदा है पाकिस्तान का। इट इज़ अ मेंबर ऑफ द हैज़नट फैमिली। ये एक हसास फैमिली का जो है वो मेंबर है। दिस बर्ड इज़ फाउंड इन बलोचिस्तान प्रोविंस इन पाकिस्तान। ये परिंदा जो है वो बलोचिस्तान सूबे में ज़्यादातर पाया जाता है। इट इज़ फाउंड इन द साउथर्न रीजन्स ऑफ पंजाब। ये साउथर्न एरियाज में जो है पंजाब के पाया जाता है। दिस ब्यूटीफुल बर्ड इज़ फाउंड इन डेजर्ट एंड सेमी डेजर्ट एरिया। ये जो है वो डेजर्ट एरिया में, रेगिस्तानी एरिया में जो है वो पाया जाता है ज़्यादातर। द आइज़ ऑफ द बर्ड आर ब्लैक। इसकी जो आँखें होती हैं वो काली होती हैं। वाइल द बीक एंड फीट आर रेड। और इसकी जो चोंच होती है और इसकी टांगें जो हैं वो रेड होती हैं। इट्स डाइट इंक्लूड इंसेक्ट। जो इसकी खुराक होती है इसमें जो है वो इंसेक्ट होते हैं, शरारत होते हैं। चकोर इज़ अ ग्राउंड बर्ड। ये चकोर जो है वो ज़मीनी परिंदा है। तो दोस्तों ये था हमारा एक अहम टॉपिक जिसके ऊपर हमने तफसील से बात की है। तो मज़ीद अगर आपने चकोर के बारे में पढ़ना हो तो आप लोग जो है वो नेट से सर्च कर सकते हैं चकोर के बारे में। तो चकोरों और जो चकोरें जो हैं वो मुख्तलिफ़ कलर्स में पाई जाती हैं। सफ़ेद कलर की चकोर भी होती है। जैसा कि इन तस्वीरों में दिखाया गया है, मुख्तलिफ़ कलर की चकोर जो होती हैं। देखें जैसा कि यहाँ पर भी दिखाया गया है, चकोर इज़ द नेशनल बर्ड ऑफ पाकिस्तान। चकोर जो है पाकिस्तान का एक कौमी परिंदा है।